ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ। ਵੱਡੀ ਮਾਂ ਤਰਤ ਮਹਤ, ਮਾਤਾ ਤਰਤ ਮਹਤ। ਵੱਡੀ ਮਾਂ ਕਿਉਂ? ਇਹ ਜਨਨੀ ਜਨਮ ਦਿੰਦੀ ਏ, ਪਰ ਸਮੇਂ ਨਾਲ ਜਿਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਮਾਂ ਛੱਡ ਕੇ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਏ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਅਸਲੀ ਧਰਤੀ ਮਾਂ ਤਾਂ ਕਿਆ ਵੱਡੀ, ਇਹ ਸਰੀਰ ਦੀ ਬਣਤਰ ਵੀ ਧਰਤੀ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲੀ ਤੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਣੀ ਏ ਧਰਤੀ ਮਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਮਾ ਲੈਣਾ। ਕਿਵੇਂ ਮਾਤਾ ਤਰਤ ਮਹਤ ਕਿਵੇਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਅੰਨ ਨਹੀਂ ਤੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬੂੰਦ ਨਹੀਂ, ਸਮਝ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ? ਖਾਕ ਸੇ ਖੁਰਾਕ, ਖੁਰਾਕ ਸੇ ਬਿੰਦ ਔਰ ਖੂਨ, ਇਹ ਕੁਝ ਹੀ ਬਣਤਰ ਹੈ। ਖਾਕ ਸੇ ਖੁਰਾਕ, ਖੁਰਾਕ ਸੇ ਬਿੰਦ ਔਰ ਖੂਨ, ਦੋਨੋਂ ਕੇ ਸਮੇਲ ਸੇ ਮਾਸ ਕਾ ਇੱਕ ਲੋਥੜਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਚਪਨ, ਜਵਾਨੀ, ਬੁਢੇਪਾ ਤੇ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮਿੱਟੀ ਮਿੱਟੀ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਗਈ। ਕਿਉਂਕਿ ਅਨਰੂਪ ਨਿਕਲਿਆ, ਮਿੱਟੀ ਤੋਂ ਨਿਕਲਿਆ। ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਧਰਤੀ ਵੱਡੀ ਮਾਂ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਨੇ ਇਸ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਐਸੀ ਮਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਇਸੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਸਮਾ ਲੈਣਾ ਇਸ ਦੇ ਤਨ ਨੂੰ। ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਾਂਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਾਂ ਤੁਰੀਏ, ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਅੱਜ ਪੂਰੇ ਦਾ ਪੂਰਾ ਸੰਸਾਰ ਯਤਨਸ਼ੀਲ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਢੰਗ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਜਿਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਰਹਿ ਰਿਹਾ, ਜਿਸ ਪਲੈਨਟ 'ਤੇ ਰਹਿ ਰਿਹਾ, ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਵਾਤਾਵਰਨ ਨੂੰ ਬਚਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਦੇਖੋ ਹਰ ਪਾਸੇ ਪੋਲੂਸ਼ਨ ਹੀ ਪੋਲੂਸ਼ਨ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚ, ਹਰ ਦੂਜੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਮੈਡੀਸਨ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੇਗੀ, ਇਹ ਸੱਚਾਈ। ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਤਨ ਨੂੰ ਰੋਗ ਲੱਗਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਬਿਮਾਰੀ ਨੇ ਗ੍ਰਸਿਆ ਹੈ। ਅਤੇ ਸੱਚ ਹੈ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਦਾਤ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੇ ਕਿਤੇ ਮਲੀਨਤਾ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ, ਰੱਬ ਦੀ ਦਾਤ ਵੀ ਤੇ ਖਿਮਾ ਕਰਿਓ, ਜੀਵ ਜੰਤੂ ਦੂਜਿਆਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬੰਦੇ ਨੇ ਖੁਦ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਪਾਣੀ, ਦੂਜਾ ਰੁੱਖ ਅਤੇ ਤੀਜੀ ਧਰਤੀ। ਜਦੋਂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤੇ ਮਨ 'ਚ ਆਇਆ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨੇ ਤਾਂ ਰੁੱਖ ਦੇ ਵੀ ਬੜਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕੀਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਓ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵੀ ਰੁੱਖ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਲਈ ਵੀ ਤਸ਼ਬੀਹ ਰੁੱਖ ਦੀ ਦਿੱਤੀ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਸੱਚ ਇਵੇਂ ਕਿ ਸੰਤ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਵੀ ਰੁੱਖ ਨਾਲ ਕੀਤੀ। ਬਾਬਾ ਸੱਤਾ ਤੇ ਬਲਵੰਡ ਨੇ ਮਾਤਾ ਖੀਵੀ ਦੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਵੀ ਪੱਤਰਾਂ ਵਾਲੇ ਰੁੱਖ ਨਾਲ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਪਹਿਲਾਂ ਰੁੱਖ ਸੰਬੰਧੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਕੁਝ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਉਹੀ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨਾ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਰੁੱਖ ਦੀ ਛਾਂ ਮਾਣੀ ਹੈ, ਦੇਖਿਆ ਇਹਦੀ ਛਾਂ ਬੜੀ ਠੰਡੀ, ਇਹਦੇ ਫਲ ਬੜੇ ਮਿੱਠੇ ਅਤੇ ਫਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਸ ਬੜਾ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਇੱਕੋ ਦਮ ਰੁੱਖ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਜਦੋਂ ਅੰਦਰੋਂ ਬਾਣੀ ਆਈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਕਿਹਾ, ਕਬੀਰ ਤਰਵਰ ਰੂਪੀ ਰਾਮ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰੱਬ ਤਾਂ ਰੁੱਖ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ, ਕਿੱਡਾ ਕੁ ਸਤਿਕਾਰ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਰੱਬ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਮਾਨ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਦੇਣੀ, ਤੁਲਨਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਬਰਾਬਰਤਾ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਉਦਾਹਰਨ। ਇੱਕ ਰੁੱਖ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਬੀਰ ਤਰਵਰ ਰੂਪੀ ਰਾਮ ਹੈ, ਫਲ ਰੂਪੀ ਬੈਰਾਗ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਦੇਖੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਇੱਕ ਰੁੱਖ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਫਲ ਬੈਰਾਗ ਦਾ ਹੈ, ਉਪਰਾਮਤਾ ਦਾ ਹੈ, ਤਰਵਰ ਰੂਪੀ ਰਾਮ ਹੈ, ਫਲ ਰੂਪੀ ਬੈਰਾਗ। ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਚਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਛਾਇਆ ਰੂਪੀ ਸਾਧਕ ਹੈ ਜਿਨ ਤਜਿਆ ਬਾਦ ਵਿਵਾਦ। ਰੁੱਖ ਕੋਲ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਆਪਣਾ ਵਜੂਦ, ਉਹਦੇ ਫਲ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਛਾਂ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਰੁੱਖ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਫਲ ਬੈਰਾਗ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਛਾਂ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਾਧ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਧ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬਾਦ ਵਿਵਾਦ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ। ਉੱਥੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਰੁੱਖ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਸਮਝਾਉਣ ਲਈ ਇੱਕ ਉਦਾਹਰਨ ਵਜੋਂ ਵਰਤੇ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਅਤੇ ਇਸੇ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਸੱਤਾ ਬਲਵੰਡ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਮਾਤਾ ਖੀਵੀ ਦੇ ਪਿਆਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਲਵੰਡ ਖੀਵੀ ਨੇਕ ਜਨ ਜਿਸ ਬਹੁਤੀ ਛਾਂ ਪਤਰਾਲੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਾਂ ਪਤਰਾਲੀ ਦਰ 'ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਪੱਤੇ ਬੜੇ ਸੰਘਣੇ, ਮਾਤਾ ਖੀਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਠੰਡ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਸੰਘਣੇ ਪੱਤਿਆਂ ਵਾਲੀ ਰੁੱਖ ਦੀ ਛਾਂ ਥੱਲੇ ਕੋਈ ਬਹਿ ਜਾਏ ਧੁੱਪ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਂਦਾ, ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਬਹੀਏ ਤੇ ਠੰਡੇ ਪੱਤਿਆਂ ਵਾਲੀ ਛਾਂ ਮਿਲਦੀ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਰੁੱਖ ਦੀ ਮਹਾਨਤਾ ਸੀ।
इस तो अगली मैं बेनती करा सच एवे कि रुख साड़ी जिंदगी का सहारा है। भगत पूरन सिंह उन्हां ने कई बार ये शब्द कहने कि आदमी रुख नूं कटदा है, असल विच रुख नहीं कटदा पिया, अपनियां आउण वालियां नसलां दी सां रग पिया कट रहा। वो कितों श्वास लैणगे, जिंदगी कितों लै। पर मैं अध्यात्मक जीवन में जो महाराज जी ने कहा सच एवे रुख तां दरवेश है, ये दरवेश हमेशा भलाई करदा है, इन्हें बुरा नहीं करना। बाबा फरीद साहब का एक बचन होंदा है, कहन लगे फरीदा साहिब दी कर चाकरी दिल दी लाहे भरांद। उन्होंने शब्द भी रुख वरत्या, फरीदा साहिब दी कर चाकरी दिल दी राहे भरांद, दरवेशां नूं लोड़िए रुखां दी जिरांद। दरवेश ते रुख दोनां दी जिरांद इको जी के, जिरांदर ते जरन दी ताकत, रुख ते दरवेश उन्हां दी जिरांद इको। दरवेशां नूं लोड़िए रुखां दी जिरांद। ते याद रखियो, मैं एक भाई गुरदास साहिब दूजे धन गुरु अर्जुन देव दो तीन बचन उन्होंने तुहाडे नाल सांझे करांगा रुख दे संबंधी। भाई गुरदास साहब ने तो एक बचन कहा है, कहिंदे ने जदों बंदा धुप नाल सड़दा है तो रुख की शान देख के उहदे वल दौड़दा है, रुख दे थले आया इन्ना परउपकारी रुख कि उन्हें आउंदिआं सार तपे हुए बंदे नूं कहा कि देख इस चमड़ी तेरी नूं सूरज दीआं किरणां ने तपा दिता, आ तू मेरे कोल, मैं अपने पत्तियां ते तपश नूं जज्ब कर लांगा, पर मेरे कोल आए नूं मैं तेनूं तत्ती वाह उत्तों लगा नहीं दिया, तेरे तक तपश नहीं आवेगी। उन्हें अपने पत्तियां दे उपर उस तपश नूं जरिया, पर सच एवे कि उन्हें कोल शरण आए हुए बंदे नूं धुप नहीं लगन दित्ती। पर बंदे दा सुभा की है, रुख दे थले पिया ते शामें धुप तो बचिया, जदों सह आया सुख दा ते इको दम रुख उत्ते देखिया। भाई साहब कहिंदे रुख नूं लगा सी फल, बंदा जमीन ते पिया होया मन च आया कि फल बड़ा मिठा होना है, जिन्हें छां दित्ती उहदे फल नूं देखिया ते फल नूं देख के जमीन ते पिया होया पत्थर पूरे जोर नाल रुख नूं मारिया ते रुख ने उस पत्थर दे बदले फल दे दिता। कहन लगे मेरा सुभा दरवेशां वाला है, तू मैनूं पत्थर देगा, मैं तेरी भुख मिटाण वास्ते तेनूं फल दिया। चेते रखियो गुरबाणी दे कंसैप्ट विच। उंझ वैसे मैं पंजाब एक बेनती कीती सी, अज तां सिखां दे घरां च कहना पैंदा लोको दो चीज़ां बचा लो, एक रुख बचा लो ते दूजी कुख बचा लो, यही दो चीज़ां। रुख भी गया ते कुख भी गई, कुख समझ गए मेरी बेनती तुसी, भरूण खत्या उन्हें वट्टे मारे, रुख ने फल दिता। बंदे दे मन च आया कि इस रुख का तना बड़ा भारा है, अपने शब्द वरदे सन पोरी बड़ी मोटी है, एक कम करांगा किसे दनावांगा, इनू आरे नाल कटांगा कुहाड़े नाल कटांगा, इहदा सुहागा बन सकदा है, इहदे शतीर बन सकदे ने, इस दीआं बाले फटियां दरवाजे ते खिड़कियां बन सकदे ने। कहिंदे ने उसने आउंदिआं सार कुछ दिनां बाद रुख नूं कट्टिआ, ते जदों रुख नूं कटदा पिआ सी उहने फिर वी परउपकार कीता कि एडे परउपकारी नूं खत्म कर देना चाहीदा। रुख तां दरवेश दी तरां है, सच एवे साडी मलीनता उह जज्ब करदा है, साडी मलीनता ही है ना, उहनूं जज्ब करदा है ते अपने कोलों सानूं जिंदगी दिंदा है। बनाया तां परमात्मा ने, आदमी ने रुख नूं कट्टिआ उहनूं चीरिआ, चीर के उस रुख दे उहनें कश्ती बना दित्ती, उन्हें शतीर बाले बना दिते, शब्द आप समझने शतीर बाले बनाए, खिड़कियां दरवाजे बनाए, ते कहिंदे ने रुख कट्टे होए ने भी कहा भलिया लगा रहन दिंदो तां कईआं दा भला हुंदा। भाई वीर सिंह उन्होंने तो एक शब्द कहा है, ऐ धरती दे तंग दे लोको क्यों नाल असाडे लड़ दे, उस नज़म दा नाम ही रुख है, कविता दा नाम रुख है, पंजाबी दीआं सतरां ने, ऐ धरती दे तंग दे लोको क्यों नाल असाडे लड़ दे, चौड़े दाओ असा नहीं जाना सिद्धे जाना चल दे। रुख कहिंदा मैं तेरे सारे घर नूं नहीं घेरांगा,
मैनू तू बगीचे विच ला, मैं 2 फुट थां धरती ते मलांगा, पर चेते रखी मैनू 2 फुट थां दे दे, मैं तेरे सारे घर नू ढक लवां। शब्द सुने उन्हां दे, ऐ धरती दे तंग दे लोको क्यों नाल साडे लड़दे, चौड़े दाओ असां नहीं वधना, सीधे जाना चढ़दे, घेरे अते फैलाओ साडे विच असमाना होसन, गिठ थां धरती ते मली अजे तुसी हो लड़। हालां कई दाके पहला कविता के गिठ थां तेरे घर च मली, पर पता नहीं तू फिर भी लड़ लड़ के मैनू कट्टण आउंदा। मैं बेनती करा, रुख कट्टिया ओदा शतीर बनाया, ओदी कश्ती बनाई, ते रुख ने एक गल कही, वह भले मानसा बलिया रहन दें दो, तेरे वर्गे कईयां दा भला करदा, पर जेकर तू मैनू कट लिया है, मैनू चीर सुटिया, पर मैं दरवेश हाँ, एक गल तेनू कहा कि जिस दिन बाढ़ आएगी, खड़ आएगा, दरियावां विच्चों पानी किनारियां नूं तोड़ेगा, तेरे तो पानी पार ना कीता जाए, तू मेरी लक्कड़ नूं चीर के कश्ती बना, तू मेरियां जड़ां वड़दा रहा, मैं तेरे बच्चियां नूं बिठा के पार कर देवां, क्योंकि रुख दरवेश है, तेरे बच्चियां नूं पार करांगा। जे तू खिड़कियां दरवाजे बनाएगा, लू चलेगी, मैं अपने उत्ते खंडा लांगा, तू बच्चियां नूं अंदर लेके चला जी, मैं तेरे बच्चियां नूं तत्ती वाह नहीं लगन दिया। जे मीह पएगा, मैनू छत उत्ते ले जाई, सच एवें कि मैं ये छत तेरे सिर नूं टकांगा, पर तेरे सिर का नुकसान नहीं खोण दियांगा। सच एवें, भाई गुरदास साहब ने तां शब्द वरते कि धरती उत्ते रुख सिर तलवाया, आप सहंदे दुख जग वरसाया। देखो रुख की उपमा ये, वो 2-3 पौड़ियां कट्ठियां ने, मैं सिर्फ इको ली। एक पाकिस्तान के राइटर ने अलियास कुमन, शायद आप जी ने नाम सुनिया होना, मैं खिन विच्चों निकल के थोड़ी जी पेंडू कल्चर की मैं बेनती अज कर लगा। उन्होंने एक लेख सी काली टाली, वह बड़ा पढ़न वाला सी, ते मैनू किसी सज्जन ने वह लेख भेजिया, काली टाली मैं वह पढ़िया। सच एवे जो मैं लेख पढ़िया, मेरा अंदर इमोशनल जहा हो गया, अद्धी रात में मैं पढ़िया, बैठा सी बाहर टोरंटो, मेरी अखा चो पानी वहत होया। उन्हें कहानी किवें लिखी, 2 परिवार ने पाकिस्तान की वंड तो पहला, एक सिख ते एक परिवार मुसलमान हो चुका है, ते कई समा पहला तो उन्हां दी सांझ इको वे, खून इको है। उहदे कई कारण हुंदे सन जिहड़े पहला कन्वर्ट होए, क्योंकि जदों धाड़ां पैंदियां सन ते उन्होंने बच्चों नू, नौजवानों नू वगारी बना के लै जाना, ते वापस आना ते पुजारी कहिंदा सी नहीं, ये भ्रष्टिया गया, ये हुण वापस नहीं आ सकता। कहिंदे ने एक परिवार मुसलमान एक सिख, दोनों का खून सांझा, वड्डे वडेरे एक ने, ते जिद्दन जमीन वंडी ते एक टाली जिहड़ी सी उह सांझी वट उत्ते आ गई, टाली सांझी वट ते आ गई, हल दोनों ने वाहणे, ते दिने शां एक दे खेत नू देनी, ते शाम नू टाली ने शां दूजे खेत नू देनी। ते कहिंदे ने दोनों ने जदों किते हल वाहणा, अपनी कई दे नाल मिट्टी लैनी, ते उस टाली दे मुढ़ दे चार चुफेरे मिट्टी कला देनी, जिवें आपां कद्दू करदे आ मिट्टी नाल बन्ने कढ़ने आ, जदों उन्होंने टाली दे जड़ां दे चार चुफेरे मिट्टी ला देनी, ते उन्होंने टाली की जड़ ना छांगण देनी, ओदियां टाणियां ना छांगणा, ते दोनों ने कहना करना आपस भावें बोलना ना, उन्हें कहना इस टाली विच मेरा बजुर्ग है, तेनू ये ना सारी जमीन किसों इतों गए कोई मुसलमान नू पै के। मैं जिन्नी कु मैनू काफ़ी समा पहला पढ़ी सी, अज याद आ गई, क्योंकि प्रकरण ने चलिया। कहिंदे ने सिख जदों वापस आया, वह बजुर्ग उस घर दा, वो टाली दे कोल गया, उन्हें टाली नू देखिया, अखां भरिया, ते तुरन लग्या, भावें उस अपने खून ही सी, मुसलमानां नाल बोलदा नहीं सी, पर तुरन लग्या उन्हां नाल बोल के, कहिंदा एक काम करियो, जो मर्जी हो जाए, एक काली टाली ना डिगन दिया जाए, ये साडे बजुर्गां दी है, इहनू डिगन नहीं देना। वापस आ गए, जिन्हां नू जमीन अलाट होई इथों, वह गए जी, उन्हें जांदिया सार अपने खेत भट्ठियां वालियां नू दे दित्ते, उन्होंने इटा
विचों कढ़निया सन मिट्टी नाल। उन्होंने जो मिट्टी पट्टनी शुरू की तो वह मुसलमान परिवार उन्हें कह काम करो यदि मिट्टी ना जड़ा ना कि खाली कर दिया जे। तो जिन्हों जमीन अलाट हुई वह कहता तो हक ही मेरा भी खाके टाली विच सांझी वट उत्ते खें मेरी मर्जी मैं अपने पास छांगा यदि जड़ रखा ना रखा। कहते उस मुसलमान की अखा भर गई कहता है चलो साढ़े न बोलते तो नहीं सन अपने तो है सन्ना टाली घट्टो घट मिट्टी ते लांदे सन जड़ां नूं मिट्टी पटदे ते नहीं सन महसूस किया। होया कि जी गल वधदी गई जिन्हां नूं जमीन अलाट हुई उन्हां कहा गल इह वे टाली का मुल पाओ जां तुसी टाली वढ को लै जाओ जां असी लै जांदे। हुण उस जिहड़ा उत्थे रह रहा है परिवार जिहदे बजुर्गां दी टाली है उहदे कोल पैसे इतने नहीं कि वह टाली नूं खरीद सके। वह चाहता है कि टाली मेरे कोल रखे मेरे वड्डे वडेरियां दी निशानी है ते जिहड़ा इत्थों गया उहनूं तां कोई इन्ना उहदे नाल नहीं नहीं कोई मोह ममता नहीं उहदे कोल पैसे नूं कहिंदा पैसे चुको टाली दिओ मैनूं। कहिंदे मुक दी गल की वह जमीन पट्टी गए ते मीह पिया इतना ज्यादा एक दिन की होया कि उहदी जड़ हल गई ते टाली डिग पई। जदों टाली डिगी अद्धा उहदा टाण एक खेत विच अद्धे दूजे खेत विच जिन्हों अलाट जमीन हुई सी उहने आ के कहा कहिंदा देखो टाली डिग पई हुण कट्टनी पैणी हर हालत विच जां तुसी पैसे दे के लै जाओ जां मैं लै जाना। हुण जिन्हां दे बजुर्गां टाली लई उहदे कोल पैसे ने उहने कहा चलो कोई नहीं कल नूं बोली कर लैने आ तुसी सानूं पैसे दे दिओ असी टाली खरीदण जोगे नहीं। जुड़िया सी रुख नाल दूसरे दिन बोली खोनी सी उह शाम ढली ते खेतां विच चला गया उस टाली दे कोल जाके बैठ गया उहदी जड़ नूं हथ लाए उहदे तणे नूं हथ लाया ते उहदे कोल बैठ के तणे उत्ते बैठ के रोण लग पिया। कहिंदा चलो अपने सन नहीं सन बोलदे भावें साडे नाल वर्तन विहार नहीं सी पर आ दिन नहीं सी देखना जिहड़ी अज टाली डिग पई वड्डियां दी याद डिग पई। कहिंदा अज सारी रात टाली कोल रहांगा सवेरे वड्डी जाणा। कहिंदे ने अद्धी रात तो बाद उन्हें कि देखिया सामने एक आदमी तुरिया हुंदा उन्हें चादर जी लपेटी उहदे मन च आया यह रात इन्नी गई यह कौन। तो वह आदमी टाली दे नेड़े आया उन्हें आवाज दे के पुछया मुसलमान ने तू कौन। वह अगो सिख सी जेड़े जमीन छड़ के आए सन उन्हें अपना नाम दसिया मैं फलाना सिंह। वह कहिंदा तू किवें आ गया। कहिंदा मैं तो टाली वेखण आया सा भी की हो जी है जी कहम कह के ध्यान दो मेरी बेनती समझ गए तुसी। वह कहिंदा तू किवें आया उदों सरहद पार हो जांदे सी। वह कहिंदा असल च सोना दबिया रह गया सी इत्थे मैं वह सोना लैण आया सा सोना मेरे कोल है मैं दिन चढ़े तक सरहद पार करनी है मैं हिंदुस्तान भी जाना है पर मेरे मन ने कहा वड्डे वडेरियां दी टाली वेख जावां। कहिंदा इह की बन गया टाली डिग पई साडा खेत पट दिता। वह रो के गले नाल ला के कहिंदा है तुसी चले गए ये खेत अलाट होया किसे नूं उन्होंने पट्टी मिट्टी बड़े तरले किते पर ये टाली दी संभाल वह अपने पास पट्टी गए कट्टी गए अज ये डिग पई है। तो कहिंदा तू इत्थे क्यों बैठा आके सिख पुछदा कहिंदा सवेरे दी बोली खोनी है इहनूं खरीदिया जाणा है सानू पैसे मिल जाने ने आखरी वारी इस टाली नूं देखण आया बजुर्गां दी याद नाल गल्लां करन आया। उस सिख कोल सोना सी कहन लगा वेखो भरावा मैं वापस खाली हथ जाना सोना लै जा सोना वेच के कल नूं इहनूं खरीद के लिजाई क्योंकि बजुर्गां दी याद किसे घर वेच के नहीं जानी चाहिए। उहने जदों कहानी दा मोड़ इहो जिहा दित्ता सोना देख के कहिंदा बजुर्गां दी टाली उहदा नाम भी काली टाली थी बजुर्गां दी याद टाली विके ना सोना तोल के दे दई। सवेरे बोली खोनी सी ते उहने इक गल की कहिंदा इहनूं घर लिजा के बाली ना एक काम करी इहदे शतीर बणाई
इहदे बाले बनाई, जदों तेरे बच्चे सौणगे बजुर्गां दी छां ही सिर उत्ते चंगी लगदी हुंदी। मैं एक बेनती करां, उहने रुख की गल करदे आ, इन्हें अंदर दे जज्बे नूं टुंब दिता। भाई गुरदास साहब ने मुद्दत पहला कहा कि धरती उत्ते रुख सिर तलवाया, आप सहंदे दुख जग वरसा है। दरवेश कह रुख वो आप दुख सहिंदा है, सच एवे सानू सुख दिंदा है। असी लू चले एसी थले आने आ, बाहर रुख तो बेचारा कदी नहीं कहिंदा कि इन्नी गर्मी पैंदी है मेरे उत्ते भी तुसी पड़दा कोई कर दे, इन्नी सीत पैंदी है कक्कर पैंदे ने उहदे पत्ते चढ़ जांदे ने, पर कहिंदा कोई गल नहीं तू मैनू कट्टी ना, मैं इहनू सह के भी कुछ महीनिया बाद तैनू नवे पत्ते दे दिया। कोई कहे इहो जिहे दरवेश इस करके है। असी लोग घर रोज बदल सकने आ, रोज थावां बदल सकने आ, पर रुख सारी जिंदगी एक थां ते रहिंदा है। जिथों पैदा हुंदा मरदा भी होवे उत्थे वे सच एवे, पर रोज रोज थावां नहीं बदलदा। ते जेड़े रुख की रोज थां बदली जाओ कदी तरक्की नहीं करदा, रुख की थां एक। भाई गुरदास साहब ने तो एक शब्द वरते कहन लगे सफल बिरख नेचल मती, कहिंदे ने रुख ओही सफल जिहड़ा एक थां ते टिक गया। भाई साहब दे बचन ने कि धरती उत्ते रुख सिर तलवाया, ओदियां जड़ां धरती ते ने, ओदे पत्ते उत्ते ने, सिर थले वे पैर उत्ते ने। धरती उत्ते रुख सिर तलवाया, आप सहंदे दुख जग वरसाया। फल दे लायन भुख वट वगाया, वट्टे मारो ते फल दे के भुख दूर कर देंदे। फल दे लायन भुख वट वगाया, शाम घनी बै सुख मन परचाया, वड्डन आए मनुख आप तिशाया, कहिंदे ने विरले ही सनमुख भाणा पाया। उन्होंने रुख नूं दरवेश नाल तुलना दित्ती। गुरु ग्रंथ साहिब च एक शब्द है, मारू राग च किते पढ़िओ पूरा शब्द, उत्थे उदाहरणां तां चार पंज ने, सिर मैं रुख दी चुनी है। शस्त्र तीखन काट डारियो मन ना कीनो रोस, गुरु अर्जुन देव साहिब कहिंदे ने रुख नूं तिखे शस्त्र नाल कट्टिया पर कदी उह रोस नहीं करदा, गिला नहीं करदा, वह उलामे नहीं देंदा। ते जिन्ने कट्टिया जिद्दन उह थक गया पानी विच तरदा होया ते रुख ने कश्ती बना के उहनू पार कर दिता। शस्त्र तीखण काट डारियो मन ना कीनो रोस, काज उआउ को लै सवारियो तिल ना दीनो दोष। अगले बचन ने चरण तले ओगाहे बैस्यो, श्रम ना रहो शरीर महासागर नह व्यापै खिन उतारियो, तीर एक खिन विच उहनू दूजे किनारे ते ला दिता। मैनू क्योंकि प्रकरण दिता गया कि भी इस संबंधी मैं एक बेनती जरूर करांगा। हुण देखो पानी है, असी देखने हाँ पानी साड़ी जिंदगी है। सोचना कि असी अपनियां पुश्तां वास्ते पीढ़ियां वास्ते बहुत कुछ करने, मेरी बेनती वल तुसी ध्यान दिया जाओ। आपां घर बनाने हाँ ते एक गल कहने कि जिहड़ा मैं घर हुण बना दिता है, इस घर के अंदर मेरे पुत पोते पड़पोते भी रहन, उन्हां नूं इट लाण दी लोड़ नहीं। इहदा मतलब असी आउण वालियां पीढ़ियां लई घर बनाने पए। असी दुकान बनाने आ कि आउण वाले पुत पोतियां वास्ते भी बिजनेस कर दिता कमी नहीं। सच एवे दुकान आउण वालियां लई बनाना पए, मकान आउण वालियां लई बनाना पए, जमीन आउण वालियां लई खरीदना पए। पर मकान दुकान ते जमीन की करेगी जे तेरी औलाद वास्ते ना पानी रहा ते ना हवा रहा।